सो गाइज वेलकम बैक टू द चैनल सोलनाड वंडर्स। सो अभी हम लोग जा रहे हैं हाई टी में। ये हमारी ओपन बग्गी, हम लोग हाई टी के लिए जा रहे हैं। अभी 5 से 6 था ऑलरेडी, देखो तो आप लोग 5:53 हो गए। भैया जल्दी पहुंचा दे तो ठीक है। हाई टी मिस नहीं करेंगे, फ्री में हमारा सब कुछ पैकेज में। तुम्हारा भाई स्मार्ट है डील ढूंढने में, उसके लिए लेट नहीं होना चाहिए। टी में कॉफ़ी, मिल्क टी एंड मसाला टी था। केक है और पकोड़ा है। तो ना बटाटा नहीं, हाँ स्वीट पोटैटो का। तो दिस व्यू यार, काश मेरे पास भी एक कभी ऐसी प्राइवेट प्रॉपर्टी हो। काश मेरे पास भी ऐसी कभी एक प्राइवेट प्रॉपर्टी हो जिसमें वाटरफॉल हो और कुछ नहीं चाहिए ज़िंदगी में गाइस, और ऐसा इन्फिनिटी पूल हो। एंजॉय करना ना। स्वाति जी रूम के पूरे मज़े ले रही थी, गैलरी में बैठ के फुल ऑन मज़े चल रहे थे उनके। मैं तो मस्त बेड पे पड़ा हुआ था। बेड यार क्वींस बेड है, मज़ा नहीं आया। किंग साइज बेड में यू नो कंफर्ट फील होता है मेरे जैसे शरीर के लिए, बट क्वीन साइज छोटा पड़ता है। हाइट की वजह से, हाइट का इशू है और कुछ नहीं। तो गाइस अब हम लोग जा रहे हैं वाटरफॉल, तो आपको दिखाते हैं मैग्निफिसेंट वाटरफॉल। मोस्टली कल हम लोग तैराकी भी करेंगे वाटरफॉल में, अगर अलाउ करेंगे तो। चलो फिलहाल चलते हैं। तो लेट्स गो, एक्टिविटी भी देख लेंगे इसी के साथ साथ। क्या क्या है इधर? हाँ नंदु फ्लैट पॉन्ड बोलते नहीं, नज्जर का हाथ कोर्पिना। हाँ अदगा मलपुर गेम्स रूम वाटरफॉल जंगल इंची स्ट्रेट ಬರ್ಪುನ एग्जैक्ट फॉल्स ಬರ್ನಾಗಲ್ತಿ ಬರ್ಕ अवायता ओला नाडतोंद बरोड आ साइड की एक्टिविटी। टेबल टेनिस भी सब है गाइस, हमारे लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। ಒಂದು ಹರಿತಾ ಮುಡಿ ಹತ್ತಿ ಕುಂತುಲ ಗಿರತ ವಾವ್ कुल्लू। लुक एट दैट गाइस, स्ट्रीम भी वहीं से बह के जा रही है वापस। गाइस एक्चुअली कहूँ ना तो पानी यहाँ तक उड़ के आ रहा है, इतना फोर्स में गिर रहा है पानी। यहाँ पे कुछ वाटरफॉल के बारे में लिखा है शायद। मैजिक रिवर, द स्ट्रीम फ्लोइंग टू द रिजॉर्ट इज अ ट्रिब्यूटरी ऑफ कुमाराधारा रिवर विच इवेंचुअली जॉइन्स द नेत्रावती रिवर एट उप्पिनंगडी। ओ उप्पिनंगडी तक जाता है भाई ये स्ट्रीम। ओके, फ्रॉम हियर इट फ्लोज टू द अरेबियन सी साउथ ऑफ मैंगलोर। अरे अपने इलाके ही जाता है ये। अराउंड 2 किलोमीटर डाउन द स्ट्रीम फ्रॉम हियर आर द मलाली फॉल्स, वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल वाटरफॉल्स इन कूर्ग। इट इज अ ड्रॉप ऑफ ओवर 30 मीटर, द मोस्ट स्पेक्टेकुलर साइट ड्यूरिंग द मानसून सीजन। मलाली फॉल्स जाना है गाइस कल। Throughout the year, there is always life in and around the stream. In the shade of the riverside trees, the fish, butterflies, birds and frogs all play a crucial role in the web of life. It is one of the best locations to spot birds, as they are active from sunrise till about 10 a.m. and in the evening from 4 p.m. till sunset. Look out for the waterfalls. A small bird found on the wagtails who live up their name by wagging their tails. Okay, वाटरफॉल की फोटो है और ये कुछ एनिमल्स जो आसपास दिख रहे, बट अंधेरा इतना ही कि अभी मैं तुमको पढ़ के बता नहीं सकता। लोग उस ब्रिज से जाते हैं, हम नहीं रिस्क लेंगे क्योंकि थोड़ा स्लिपरी लग रहा है भाई। तो यहीं से चलेंगे, ब्रिज से ही चलेंगे। खतरों के खिलाड़ी नहीं बनना है, पहले से ही गुजरा था तो एक बार गिर के हालत टाइट करवा ली थी। वाह यार, ये नाक की वजह से और सांस का आवाज़ आता होगा आप लोग को। ये देखो भाई, ना ब्यूटीफुल है ना। ब्रिज भी देखो कितना मस्त बनाया भाई।
हाँ गाइस आप देख सकते हो वाटरफॉल पास से। यार यार सच एन अमेजिंग ब्यूटीफुल मास्टरपीस। क्या पावरफुल फ्लो है। पता नहीं आवाज़ में मेरी आवाज़ आ रही है कि नहीं, पता नहीं। ब्रीज दिख रहा होता है, देखो इतना फ्लो में पत्थर से टकरा रहा है कि पूरा ब्रीज आ रहा है। और फिर ये स्ट्रीम बह के अपने मैंगलोर साइड जाती है, मतलब उप्पिनंगड़ी जाके नेत्रावती में मिल जाती है, और फिर मैंगलोर साइड से नदी में मिल जाती है। यार क्या मस्त है ना गाइस, वाओ। ऊपर से पूरा बैकड्रॉप जंगल का। कल जाके स्विमिंग करेंगे, लेट्स सी। ज़्यादा डीप नहीं होना चाहिए वरना डूब जाऊंगा। वैसे स्विमिंग आती है बट फिर भी। तो गाइस ये हमारा रेस्टोरेंट है, ये पता नहीं आप लोगों को दिख रहे हैं कि नहीं, बढ़िया। ये हमारे दो ब्यूटीफुल रेस्टोरेंट है, ये दोनों बहुत मस्त है। यहीं पे स्विमिंग पूल सब है और यही पीछे वाटरफॉल। तो यहाँ गाइस बेसिकली गाइस यार दिख ही नहीं रहा, यहाँ भी नहर बहती है गाइस, पता नहीं क्यों दिखाई नहीं दे सब। गाइस ये सब एरिया कितना मस्त दिखता है, देखो ये सब। लकला For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the record, for the record, for the record, for the record. Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. A6 all the hate. I won't get a ball today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the ball. सो गाइस हम आ गए वापस अपने रूम में और ये ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। अभी रात को खाना खाने जाएंगे तो नहीं, छोड़ो, रात का खाना भी दिखाई देते हैं गाइस, क्योंकि है ना ब्लॉग बहुत छोटा हो जाएगा। ठीक है, देखते हैं। अगर रात का खाना नहीं दिखाए तो ब्लॉग यही ख़त्म हो जाएगा, अगर दिखाया तो चलेगा ब्लॉग आगे। कल 2-3 चीज़ है, लेट्स सी क्या करते हैं। I'm flipping the on record, off record. I still count wins when they got it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin'. On record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record. I still want the act, not the ghost.